फर्स्ट क्वेश्चन, लिसन टू मी केयरफुली. 10 ml ऑफ फ्रेशली प्रिपेयर्ड आयरन सल्फेट वॉज टेकन इन ईच ऑफ द फोर टेस्ट ट्यूब. यू आर गिवन विथ फोर टेस्ट ट्यूब्स एंड दिस फोर टेस्ट ट्यूब कंसिस्ट ऑफ वन सोल्यूशन दैट इज आयरन सल्फेट. Strips of copper, iron, zinc, aluminium. In this copper, iron, zinc, and aluminium were introduced, each metal in a different test tube. A black residue was formed in two of them. In चारों में से दो test tube में black residue बना. The right pair of metals forming the precipitate. कहते two pairs of metals जो precipitate बना रहे हैं वो कौन से हो सकते हैं. The options are, the first option is copper and zinc. B option is aluminium and copper. C option is iron and aluminium, and D option is zinc and aluminium. The option last is very much right, and you will not shout one by one, you will give the answer. PQR are three metals. P, Q, R are three metals that undergo chemical reaction as follows. The chemical reaction is given like this. P2O3 2Q Q2O3 2P. The first reaction is this. Second is 2P3RO gives you P2O3 3R. Third is 2RSO4 plus 2Q gives you Q2S4 3 plus 2R. Observe the reaction and arrange the metals in order of their reactivity. Your options are A, P, R, P, Q. Option B, B is Q, P, R, and C is P, Q, R, and D is Q, R, P. Yes. Yes, Chand, stand up. What do you think? What should be the reactivity order? The three reactions are given to you. This kind of question you will get only. There are three reactions given to you. And now you have to arrange the different metals in their activity order. What do you think? First, study the reaction. How you will study? See, here, Q is displacing the P.
Certainly, Q is more active than P. Sit down. Himanshu, you know the answer. Means जहां पे कोई ऑप्शन अगर हो जिसमें ये गिवन हो कि अगर P ज्यादा रिएक्टिव है Q से वो तो हम लेंगे ही नहीं, तो कोई ऑप्शन है जहां पे P Q से ज्यादा रिएक्टिव है यहाँ पे, क्योंकि अगर Q ये क्वेश्चन ऐसे ही अटेम्प्ट होते हैं। पहले देखो फर्स्ट ही एक्शन हमें ये बता रही है कि Q P को रिप्लेस कर रहा है, ठीक है, इसका मतलब Q ज्यादा रिएक्टिव है P से, तो P तो Q से रिएक्टिव हो ही नहीं सकती, P तो Q से रिएक्टिव हो ही नहीं सकती। इंक्रीजिंग ऑर्डर में करना है, बस सो सिंपल। स्टेप बाय स्टेप ये क्लियर करोगे तभी होगा एग्जाम में। आपने ये देखना है कि क्या किसको क्या डिस्प्लेस कर रहा है। अब लेट अस सी फ्यू ऑफ द असर्शन रीजन बिकॉज वी हैव शॉर्टेज ऑफ टाइम, जस्ट वी आर सीइंग इट, जस्ट लिसन टू मी केयरफुली, लिसन टू द असर्शन फर्स्ट। मेटल्स कंबाइन विद ऑक्सीजन टू फॉर्म बेसिक ऑक्साइड, मेटल्स कंबाइन विद ऑक्सीजन टू फॉर्म बेसिक ऑक्साइड, एल्यूमिनियम ऑक्साइड एंड जिंक ऑक्साइड show the properties of both basic and acidic oxides. These oxides are known as amphoteric oxide. First thing that this assertion is right. ये कह रहे हैं जी metals जो हैं oxygen के साथ combine होके basic oxide बनाते हैं और इसमें से aluminium oxide और zinc oxide जो हैं वो amphoteric oxide हैं, क्योंकि वो acidic और basic nature दोनों show करते हैं। It is very much true. Reason they are giving us, non-metals combine with oxygen to form acidic oxide or neutral oxide like water, carbon monoxide, dinitrogen oxide are a few example of neutral oxide. So do you think that reason is right? It is very much true बेटे, reason ठीक है मगर आपकी assertion की ये reason नहीं है, ठीक है, क्योंकि जो नॉन मेटल्स हैं दे फॉर्म एसिडिक ऑक्साइड एज वेल एज सम ऑफ द नॉन मेटल्स फॉर्म न्यूट्रल ऑक्साइड्स टू। ऑल मेटल्स रिएक्ट विद ऑक्सीजन, ऑल मेटल्स रिएक्ट विद ऑक्सीजन एट द सेम रेट, नो वी हैव डन, some of them are reacting with the cold, then warm, then room temperature, then even steam we need. So your assertion is very much wrong. Then reason they are given, silver and gold do not react with oxygen even at high temperature. They don't react. Have you not seen silver oxide forming? अगर बहुत ज्यादा हाई टेम्परेचर दे दोगे तब तो रिएक्ट करेगा। हाई टेम्परेचर का मतलब क्या, बहुत ज्यादा कंडीशन अप्लाई करोगे तब तो कोई भी चीज एक्ट कर सकती है। इवन सिल्वर तो वैसे ही करोड करती है, सिल्वर सल्फाइड की लेयर वैसे ही होती है उसके ऊपर ब्लैक कलर की। So, if you are reacting at very high temperature, it can react.
So both the assertion and reason are the wrong statements. The option is D. They are writing assertion is false, but reason is true, but it can't be. क्योंकि सिल्वर या ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करना है, हाई टेम्परेचर पे तो आप रिएक्ट कर सकते हो, रिएक्ट वैसे ही कर जाता है वो तो ऑक्सीजन के साथ, दैट इज सल्फाइड लेयर, पर ऑक्सीडेशन तो होती है उसकी अगर हाई टेम्परेचर पे रिएक्ट, ये तो कह रहे हैं रिएक्ट ही नहीं करता, डू नॉट रिएक्ट, तो ये तो कह रहे हैं कि रीजन ट्रू है, बट रीजन मस्ट बी फॉल्स, रिएक्ट नहीं करता, क्या सेटिंग है? बेटे देखो अगर हाई टेम्परेचर दोगे तो रिएक्टिविटी होगी, तब तो बॉन्ड क्लीव होने की टेंडेंसी बढ़ती है, वो तो बेटे एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग है कि एसिड के साथ रिएक्ट नहीं करता, वो स्टीम के साथ अलग बात है, यू आर गिविंग स्टीम, बट ये दे आर टेलिंग यू द हाई टेम्परेचर, अब टेम्परेचर मेंशन भी नहीं कितना हाई है, अगर हाई टेम्परेचर दोगे तो इट कैन शुड बी रिएक्टिव, जैसे नोबल मेटल तो रिएक्ट करते हैं, जिनोन ट्राइफ्लोराइड है कंपाउंड, अगर जिनोन ट्राइफ्लोराइड बन सकते तो इसको क्या, सॉरी ट्राइऑक्साइड, XeO3 है कंपाउंड, XeO2F2 भी है, चेक इट, जिनोन के भी कंपाउंड्स हैं बेटे, अब तो अगर नोबल गैस जैसे मैटर रिएक्ट कर रहे हैं तो ये क्या चीज है फिर उसके सामने, अगर हाई टेम्परेचर बहुत ये लिख रहे हैं, चलो लीव इट, विल आई विल क्लियर इट आफ्टरवर्ड, इवन एट हाई टेम्परेचर आई विल क्लियर इट, शो यू द रिएक्शन, इट इज, इट मस्ट बी गिवन, ये हो ही नहीं सकता कि रिएक्ट ही ना करते हो, you are giving high temperature, it must react, but how much high we don't know, it can react with a sulfur like metal, non-metallic silver is reacting, oxygen ke sath kyun react karega, silver oxide hai compound hai, maine to dekha hai, lc, next is bete copper become dull in moist air, copper become dull in the moist air, then copper, reason they are giving us, copper is coated by a thin film of basic carbonate and hydroxide in moist air, next is आयनिक कंपाउंड कंडक्ट, रीजन से बिल्कुल सही है, डल तभी होते हैं ना बेटे, ग्रीनिश लेयर बन जाती है कॉपर कार्बोनेट और कॉपर हाइड्रोक्साइड की, तो देयर इज ए, इफ बोथ आर राइट एंड रीजन दे आर सेइंग दैट इट इज गोइंग डल बिकॉज ऑफ फॉर्मेशन ऑफ कॉपर हाइड्रोक्साइड एंड कॉपर कार्बोनेट, दैट मीन्स द रीजन एंड द असर्शन इज वेरी मच करेक्ट, so your option will be A. Ionic compound conduct electricity in molten state. Yes.
सिल्वर ऑक्साइड कैन बी प्रोड्यूस्ड बाय रिएक्टिंग सिल्वर विद ऑक्सीजन इन द एयर एट टेम्परेचर अंडर 195 डिग्री सेल्सियस. ठीक है, सो इट इज अ कंपाउंड, सो इट इज रिएक्टिव. आई डोंट नो व्हाई योर एनसीआर इज गिविंग दिस टाइप ऑफ लाइन. सो एनी कंपाउंड कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी इन मोल्टन स्टेट, इज इट राइट? यस, एनी कंपाउंड डू कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी इन मोल्टन एंड एज वेल एज एक्वस स्टेट. ठीक है, देन रीजन, लिसन टू मी केयरफुली. मूवमेंट ऑफ आयंस इन द सॉलिड स्टेट इज नॉट पॉसिबल ड्यू टू द रिजिड स्ट्रक्चर. मूवमेंट ऑफ आयंस इन द सॉलिड स्टेट इज नॉट पॉसिबल ड्यू टू रिजिड स्ट्रक्चर. वेरी मच ट्रू दैट मूवमेंट ऑफ आयंस इज नॉट पॉसिबल इन द सॉलिड स्टेट, बट रीजन फॉर दिस स्टेटमेंट कि अगर आपको ये लिखा गया है आयनिक कंपाउंड कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी इन मोल्टन स्टेट, तो आपका रीजन होना चाहिए था बिकॉज दे आर फ्री आयंस, दैट इज व्हाई दे आर कंडक्टिंग इलेक्ट्रिसिटी इन द मोल्टन स्टेट. दिस मच मस्ट बी द रीजन. बट इफ यू दे आर राइटिंग द रीजन दैट दे डोंट हैव फ्री आयंस इन द रिजिड स्ट्रक्चर, सो इट इज अ लाइन विच इज करेक्ट, बट द रीजन बिहाइंड द अबव असर्शन इज वेरी मच रॉन्ग. लास्ट, स्टैंड अप, स्टैंड अप बेटे. देयर देयर, स्टैंड अप. सिल्वर एंड गोल्ड आर फाउंड, वेरी सिंपल क्वेश्चन. सिल्वर एंड गोल्ड आर फाउंड इन द फ्री स्टेट इन द नेचर, वेरी सिंपल क्वेश्चन. Assertion is given to you that silver and gold are found in the free state in the nature. Which three metals are known as noble metals and why? Gold mehenga kyun hai? Because it is native. Silver and gold are found in free state in nature. Yes, it is very much true. Silver and gold native state mein paaye jaate hain. Samajh aa rahi hai? Reason suno iska. Silver and gold are noble metals. Yes, they do are noble metals. It is very much right. As the noble metals, that is why they are fine free in the state. The assertion and reason are both are the correct. Now one case based study from this chapter I want to take. Write the paragraph. Ionic compounds are solid and hard. Ionic compounds, sit down. Ionic compounds are solid and hard. They are brittle, these are brittle and break into pieces. These are brittle and break into pieces. This is all about ionic compound. Okay? When the pressure is applied, these compound have high melting and boiling point. These compound have high melting point and boiling point. They are soluble in water.
They are soluble in water and insoluble in organic solvent. Such as kerosene, petrol, they conduct electricity, in molten or aqueous state. So now you have to answer the following. Any compound are soluble in the first ether, A option, B water, C alcohol, D petrol. Himanshu, kya question bola maine, stand up. Jiska answer bhi aa gaya. क्वेश्चन क्या था? केस स्टडी का फर्स्ट क्वेश्चन भी हो गया, उसका आंसर भी आ चुका है. एग्जाम बेटे आपके ही है, ना मेरे, ना स्कूल में किसी और टीचर के, ना आपके फ्रेंड्स में. डिटेल मार्कशीट पे तेरा ही नाम होगा अकेले का. फिर तो नीचे ये नहीं लिख पाया कि क्लास में मैं बातें करता रहा और घर पे मैं मोबाइल चलाता रहा, इसके कारण मेरे मार्क्स नहीं आए. सबकी अलग अलग डिटेल मार्कशीट आनी है सबकी. Sit down. Next, name the ions present in sodium oxide compound. Name the ion present in sodium oxide compound. The options are A sodium ion, B oxide ion, C both, and D none of these. Both. Sodium oxide mein sodium aur oxide ions both hain. Which of the following is electrovalent? What is electrovalent? It is ionic compound only. The other name to ionic compound is electrovalent. The bond which is formed, ya ionic bond bolte hain, ya ionic bond ko electrovalent bond bola jata hai. Samajh aa rahi hai? So they are asking you, which of the following are electrovalent compounds? It means they are asking you which of the following has electrovalent bond. So the options are copper sulfate, B copper calcium nitrate, C is magnesium oxide, D is all of these. Again I am repeating, A is copper sulfate, calcium nitrate, magnesium oxide, and these, all of these. All of these is answer bete. See, calcium copper sulfate, here copper is in 2 plus and sulfate is a polyatomic ion which is having 2 negative charge. You have done in class 9th also. So the bond is the ionic. Salt hai bete. Salt, acid, base, sab electrolytes hoti hain. Sab ionize karti hain. Copper sulfate kahan se bana hai? Copper hydroxide or sulfuric acid se. These are electrolytes, nothing but. Then calcium nitrate.
कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और नाइट्रिक एसिड से बना है. तो नाइट्रेट एनओ थ्री नेगेटिव इज हैविंग माइनस वन एंड कैल्शियम इज पॉजिटिव टू. अगेन मैग्नीशियम इज पॉजिटिव टू एंड ऑक्सीजन इज टू नेगेटिव. दीज ऑल आर आयनिक कंपाउंड और वी कैन से दीज ऑल आर इलेक्ट्रोवेलेंट कंपाउंड. विच ऑफ द फॉलोइंग कंपाउंड इज नॉट एन आयनिक कंपाउंड नाउ. विच ऑफ द फॉलोइंग कंपाउंड इज नॉट एन आयनिक कंपाउंड. द ऑप्शन आर, दे आर नॉट राइटिंग द फॉर्मूलाज एज आई हैव रिटन, सो यूज योर ब्रेन इन द एग्जाम्स. द ऑप्शन आर लिथियम क्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड. आई एम राइटिंग द फॉर्मूला कि आपको फॉर्मूलाज भी याद हो साथ साथ. कैल्शियम क्लोराइड, कार्बन टेट्राक्लोराइड. दीज फोर ऑप्शन आर गिवन एंड दे आर आस्किंग यू विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट एन आयनिक कंपाउंड. सी बेटे, लिथियम क्लोराइड इज एन आयनिक कंपाउंड. लिथियम इज अ टिपिकली मेटल, अल्कली मेटल इन द फर्स्ट ग्रुप. ग्रुप याद करो, सेकेंड पीरियड पे सेकेंड एलिमेंट लिथियम. और ये हैलोजन है, इन दोनों में ये दे रहा है इलेक्ट्रॉन, ये ले रहा है, ये आयनिक है. इन द सेम वे दिस इज ऑल्सो आयनिक, दिस इज ऑल्सो आयनिक. अमोनियम के ऊपर प्लस वन चार्ज होता है. कार्बन जो है इसके पास चार इलेक्ट्रॉन होते हैं वैलेंस शेल में, ना इलेक्ट्रॉन देता है ना लेता है, शेयर करता है. तो बॉन्ड होते हैं इनमें कोवलेंट. वो बॉन्ड को क्या कहा जाता है? कोवलेंट. यू विल डूइंग इन द नेक्स्ट चैप्टर कार्बन एंड कंपाउंड. द बॉन्ड विच इज फॉर्म्ड बाय शेयरिंग इज नोन एज कोवलेंट.